चालू करके दिखाते हैं फैन को, और ये देख सकते हैं नहीं घूम रहा है। तो चलिए इसको चेक कर लेते हैं। इस फैन का जाली वगैरह खोल लेते हैं और उसका कॉइल को चेक करते हैं। आगे तरफ चाप इन भैया। बंद कर चलेगा। ओके ओके, काला लाइन है। पहले ये पंखा नहीं चल रहा तो इसका कॉइल को चेक कर लेते हैं। और पंखा का मालिक जो बोला था कि वो पंखा भी बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ कर रहा था, तो चलिए इसको रिपेयर करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम कॉइल को चेक कर लेते हैं। तो ये मेरा रहा है मल्टीमीटर, और इस मल्टीमीटर को हम डायरेक्ट के मोड में कर लेंगे। डायरेक्ट के मोड में कर लेंगे और कॉइल को चेक करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम कॉइल को चेक करेंगे। तो देख सकते हैं डायरेक्ट के मोड में कर लेना है मल्टीमीटर को। और ये मेरा बीप वाला ख़राब है, तो ये देखिए ये बता रहा है कॉइल, यानी कि एक कॉइल ठीक है, दूसरा कॉइल भी ठीक है। तो इसका जो प्रॉब्लम है, इसके ऊपर तार को चेक कर लेना है, मेन लाइन तार को। और फिर इसको सीरीज में लगा के चेक कर लेते हैं फैन को। इसके ऊपर सीरीज में चेक कर लेते हैं। सबसे पहले अब हम इसको चेक कर लेते हैं। कॉइल मेरा सही बता रहा है, तो इसको चेक कर लेते हैं यहाँ से। तो देख सकते हैं फैन किस तरह से आवाज़ कर रहा है। आवाज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसका सबसे पहले समाधान करते हैं। खोल लिया है। और ये तो इसका जो बुश है वो बुश पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, देख सकते हैं पूरा ढक हो गया है। और इसको निकाल लेना है। देखिए पूरा ख़राब हो चुका है। तो सबसे पहले देखिए इस शाफ्ट को हम खोल लेते हैं। तो मेरे पास अभी जो मशीन मंगाया वो सेट तो किए नहीं है, तो इसको हम ये हाथ से ही खोल लेते हैं। और ये देखिए बम्बू ले लिए हैं सॉकर वाला, और इसको तरफ ठोक लेना है। और ठोक लेने के बाद और इसमें ये देखिए मेरा नया वाला है, जो नया वाला को लगा देना है कुछ इस तरह से खोलें उसी तरह से लगा देना है। रोक दे भाई। मैंने इसमें नया शाफ्ट लगा लिया है। और अब इसको जो बुश है ये बुश को चेंज कर लेते हैं। तो चलिए बुश को चेंज करके दिखाते हैं। तो इसका देखिए 4 स्क्रू लगा हुआ है। पहले से इसमें बुश नया चेंज डाले थे, जो बहुत दिन चला, उसके बाद ख़राब हो चुका है। फिर से इसमें नया बुश लगाएंगे। तो इस तरह से खोल लेना है। बड़ी गैस तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से जो सारा स्क्रू है इसको लूज कर लेंगे, खोल लेंगे। और इसके देखिए इस तरह से खोल लेना है।
और ये देखिए निकल गया मेरा, और इस बूस को फेंक देना है। और ये मेरा देखिए नया बूस लगा दिए इसमें, और इसी तरह से लगा के इसका नट को देखिए इस तरह से यहाँ बिठा लेना है। एक बार फिर से दिखा देते हैं। देखिए इस तरह से बूस को लगा लेना है, और इसका जो कवर निकालना है इस कवर को भी लगा देना है इस तरह से, और इस तरह से इसको लगा देना है, और इसका स्क्रू टाइट कर देना है नट को। देखिए इस तरह से यहाँ टाइट कर देना है, और उसके बाद इसमें जितना चारों स्क्रू है चारों स्क्रू को लगा के टाइट, चारों स्क्रू जो है इसको लगा के टाइट कर देना है। इसका भी जो बुश है, ये वाला भी बुश को खोल लेना है उसी तरह से और लगा देना है। तो ये देख सकते हैं मेरा बुश भी लग चुका है, सॉरी शाफ्ट भी लगा लिए हैं, और दोनों में नया बुश भी लगा लिए हैं। और इसको इस तरह से लगा लेना है, और कॉइल के हिसाब से इसको फिर से इसमें इस तरह से लगा लेना है। तो ये देखिए मैंने सैम्बल जो दाग दे के रखे हैं, आप चाहे दाग भी देख सकते हैं, तो आपको दिक्कत नहीं होगा। किधर चल गया रे दाग, और यहाँ पे है इस तरह से, और ये इस तरह से लग जाएगा। इस तरह से देख सकते हैं लगा लिए हैं, और इसमें देखिए थोड़ा सा वाशर लगेगा क्योंकि ये नीचे में रह गया है, तो थोड़ा 1-2 वाशर लगा लेते हैं। और इस तरह से लगा लेने के बाद, और इसके बाद इस कवर को भी लगा देना है। बॉडी करंट नहीं करे 1 मिनट के लिए नहीं चलो। तो इस तरह से इसको लगा लेने के बाद, और तार को इस तरह से निकाल देना है। इस तरह से धीरे धीरे करके निकाल लेना है तार को पहले। इस तरह से लगा लिए हैं, फिर इसको बॉडी को लगा लिया, और इसका जो सारा जो नट है उसको टाइट कर देते हैं, और उसके बाद चलिए चला के दिखाते हैं। चालू है तो पहले सरवा कर लेने से। तो देख सकते हैं मेरा फिट हो चुका है, और इसमें थोड़ा सा ऑयल दे देते हैं। तो ये मेरे पास तो मेरा इसका ये देखिए इसका डिब्बा, दूसरा डिब्बा है कुछ, तो इसमें कुछ ऑयल दे देते हैं इधर से भी और इधर से भी दे देते हैं, और इसको हाथ से एक बार घुमा देते हैं। और चलिए इसको चेक कर लेते हैं कि आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और ये मेरा वायर हो चुका है। और एक और मेरा ये वायर, और ये मेरा रेड वाला जो है से कॉमन वायर है, तो इसको चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं आवाज़ इसका बंद हो चुका है।
अगर बॉडी भी ठीक कर देते हैं, देखिए बॉडी भी ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब इसको पंखा को फिट कर देते हैं।